ਧੰਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਡੰਡੌਤ ਬੰਦਨ ਅਨੇਕ ਬਾਰ, ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰੱਥ, ਡੋਲਨ ਤੇ ਰਾਖੋ ਹੋ ਪ੍ਰਭੂ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ। ਧੰਨ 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 ਸਤਿਗੁਰੂ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਸਤਿਸੰਗੀ ਜਨੋ, ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕਿਰਪਾਲੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਆਪਣੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਮਈ ਬਾਣੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਸੁਭਾਗ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਨੇ। ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸ਼ਬਦ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਇਹ ਫੇਥ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣਿਆ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਸਨਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਅਤੇ ਪਰਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਆਨੰਦ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਸਭ ਕੁਝ ਸਫਲ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਖਰਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਨ ਦੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤਾਕੀਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਵਿਚਾਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ। ਵਿਚਾਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਸਮਝਣੀ, ਸ਼ਬਦ ਬੋਧ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਿਰੰਤਰ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਲਾਭ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਪੂਜਨ ਸਭ ਆਵ ਹੈ, ਸਭ ਗਾਵ ਹੈ ਹਰ ਹਰ ਉੱਤਮ ਬਾਣੀ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਿਫਤ ਤੋਂ ਸਲਾਹ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਸਿਫਤ ਅਤੇ ਸਲਾਹ ਥਾਏ ਕਿਹਦੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ? ਗਾਵਿਆ ਸੁਣਿਆ ਤਿਨਕਾ ਹਰ ਥਾਏ ਪਾਵੈ, ਜਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਆਗਿਆ ਸਤ ਸਤ ਕਰ ਬਾਣੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਕੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਵਿਚਾਰਨੀ, ਸੁਣਨੀ, ਗਾਇਨ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੰਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਗਾਵਿਆ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਵੀ, ਪਰ ਜੋ ਗੁਰੂ ਜਿਸ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਿਸ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈਫ ਜਿਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗਾਵਿਆ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਲੇਖੇ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਵੇਂ ਜਿਉਣਾ, ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ। ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਐਫਰਟ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੀ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਚੰਗੀ ਗੱਲ। ਪਰ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਉਹ ਡਿਸਿਪਲਨ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਡਿਸਿਪਲਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਲਾਹੇ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਘਟਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂ। ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਰੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਹੀ ਕਿਲ੍ਹਾ ਫਤਿਹ ਕੀਤਾ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲਾ, ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਤਖ਼ਤ 'ਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਘੋੜੇ 'ਤੇ ਲਾ ਲਸ਼ਕਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਸ਼ਾਹੀ ਕਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਓਪੋਜਿਟ ਉੱਥੇ ਡੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਵੀ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰੁੱਖ। ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦਾ ਅੰਦਰ ਠਹਿਰ ਗਿਆ
रुकन तो बाद सवाल आया भी किस वास्ते। एक सिख दी है ये जीवन बादशाही सेकेंडरी है, तो किस वास्ते? कहिंदे चार गल्लां दा अमल अपनी जिंदगी च पक्का रखना है, किते तख्त ते बैठ के चीज़ां भुल नहीं जानी। तो अंदरों मन ने आख्या भी वह केड़ियां ने। हुण तुसीं जदों गुरु दा घर सामने सी ना, तो उन्हों लग्या भी अंदरों आवाज़ आ रही है जिहड़ी एक गुरु वाली भी, महाराज मैनू कह रहे तो की हुक्म है जी। पहली आवाज़ जिहड़ा हुक्म सी वह ये भी तू प्रण कर, तू अमृत वेला कदी नहीं खुजाएगा, आलस नहीं करना अमृत वेले का कदी भी। महाराज मन चों फिर उठ्या एक फुरना जी सत बचन। दूसरा तख्त ते नहीं बैठना, तख्त अपना एको ही है अकाल तख्त, उत्थे सिर्फ गुरु विराजमान हो सकता है। सिख ने हमेशा गुरु दे सामने निर्माणता च बैठना है, वह भी सत बचन। तीसरा धर्म के नाते किसी के नाल वितकरा नहीं करना। दुनिया के विच इको एक बादशाह जी, इको एक राज है जिदे विच धर्म के नाते वितकरा नहीं होया, और वह महाराजा रणजीत सिंह का राज। चौथा इंसानी जिंदगी की कदर करनी, भी यह परमात्मा की सर्वोत्तम दात है, इहदी कदर करनी। महाराजा रणजीत सिंह ने वह भी कहा भी सत बचन। उन्हें 40 साल राज कीता, उहदे राज दे विच किसे नूं ना फांसी दित्ती गई, ना किसे अपराध के बदले उन्हूं गोली मार के मारिया गया, और यह भी दुनिया का एक निवेकला राज। पहले सीगी भी अमृत वेला नहीं खुंजाना। प्रिंसीपल सतबीर सिंह लिखते हैं, उन्होंने लैक्चर है ये ते पूरा, वो कहते हैं भी महाराजा रणजीत सिंह की सारी जिंदगी दे विच उन्हें कदी अमृत वेला नहीं खुंजाया। कहता भी तुसी, प्रिंसीपल साहब कहते हैं भी तुसी साढ़े वर्गे लोग ये कहते हैं भी असी बहुत मशरूफ हाँ जी, असी बहुत बिजी हाँ, साढ़े बहुत काम ने। कहता बादशाह तो ज़्यादा तुसी बिजी होवोगे, जिन्ना बादशाह भी जी हुंदा, और जिन्हें फतेह कीतियां ने मुहिमा जिदे मुकाबले ते कोई दुनिया की दूजी ताकत है नहीं, सत्ता है नहीं, फिर उन्हें वो कदी भी तख्त ते नहीं बैठा। हमेशा जो बैठा कुर्सी ते बैठा, एक स्पैशल कुर्सी बन के गई सी इंग्लैंड तो उहदे वास्ते घूमन वाली, महाराजा रणजीत सिंह दी हाले भी वो रखी हुई है उन्होंने। वो कहते हैं भी मैं जदों भी बैठागा एक सिख वांगू बैठागा, बादशाह वांगू नहीं, क्योंकि मैं बादशाह नहीं, मैं गुरु नानक साहिब जी के घर का सेवक हाँ। जे कुछ सीखना हो जी असी, साढ़े को साडा इतिहास है, असी बाहर वेखन की कितने लोड़ नहीं, भी तुहाडे कोल बादशाही भी होवे, तुसी जिउणा किवें है, भी तुसी रहना किवें है। इहनू कहिंदे ने जिन सतगुर की आग्या सत सत करबानी, भी जिन्हें गुरु के बचना के उत्ते पहरा दिता। फिर तीसरा सीगा भी धर्म के नाँ ते किसी नाल वितकरा नहीं करना। महाराजा रणजीत सिंह एक बारी शिकार खेडन गए, जंगल दे विच काफ़ी अगे निकल गए, एहलकारा ने देखा भी उत्थे एक झोंपड़ी जी है, छोटी जी छन जी, उन्होंने घेरा पा लिया। उत्थे जाके देखिया भी उत्थे एक फकीर टाइप कोई इंसान बैठा है, उहदे कोल कुरान है, कुराने पाक पाठ करन गया सी। जदों उन्हें वेख्या भी फौज ने मैनू घेरा पा लिया, भी अहलकारा ने सिपाहियां ने, वह घबरा गया। एक ने जाके महाराजा नूं खबर दित्ती वी महाराज इत्थे थोड़ी दूर एक छन दे विच एक कोई फकीर बैठा है और कोई पाठ करन गया, उहदे कोल कुराने पाक है। महाराजा रणजीत सिंह अपने घोड़े तो उतरिया, तुरदा उहदे कोल गया, जाके नमस्कार कीती, वह डर गया, उहनूं कहिंदा फकीर साईं डरन की लोड़ नहीं, तू महाराजा रणजीत सिंह दे सामने खड़िया।
वो कहिंदा वी तूं रणजीत सिंह है? कहिंदे हाँ। कहिंदे फिर इहदा मतलब जो मैं सुनिया सी वह गलत है, मैनू दस्या गया सी, मैं ये अफवाहां सुनिया भी हुण सिख दा राज आ गया सिखड़े दा, पर वो इस्लाम दे नाल बहुत नफरत करते थे क्योंकि उन्होंने मुगलों ने उन्होंने नाल बहुत तक्का किया, इस करके वो हुण तुहाडा नेस्तो नाबूद कर देंगे, सब कुछ खत्म करेंगे तुहाडा। महाराजा रणजीत सिंह कहिंदे भी तू इत्थे करदा की है? कहिंदा मेरे कोल एक कुराने पाक की हस्त लिखित बीड़ है, जिवें आपां बीड़ कहांगे, तो मैं इनू सेफ सांभ के रखिया है भी कितने तेरे एहलकारां दे हाथ आ गई तो इनू नाश कर देंगे, खत्म कर देंगे, तो मैं अपने विरासत नूं सांभ के इत्थे बैठा। महाराजा रणजीत सिंह कहिंदे भी जे तेनू इत्थों बाहर लै चलीए तेरी इच्छा की है, भी करना की चाहना तू? वो कहिंदा भी मैं चाहना भी इहदे कई उतारे होण और वख वख जगह ते मुसलमानां नूं भेज दित्ते जाण ताकि वह कुरान के अदब दे विच टिकण। महाराजा रणजीत सिंह उन्हों बड़े सत्कार दे नाल उत्थों लै गया, महल च रखिया, उहदे उतारे करवाए, जिथे जिथे उन्हें कहा उत्थे उत्थे भिजवा दिते। इहदू उत्ते धर्मां दे नां ते वितकरे जां धर्मां दे प्रति जिहड़ी सहजता है उहदा प्रमाण किते दुनिया च किसे इतिहास किसे बादशाह दे इतिहास च नहीं हैगा। फिर सीगा भी इंसानी जिंदगी की कदर करनी, इंसान की। महाराज कहिंदे ना भाई प्राप्त मानुख देहुरिया, इस धरती मैं तेरी सिकदारी, भी तू इस धरती के उत्ते बहुत उत्तम होकर जन्म लिया, भी पूर्वली कोई तेरी कमाई है जिस सदका तू यह मनुख बनया। उन्हें अपने राज च उहदा यह असूल सी भी किसी नूं सजा दे वजों फाए नहीं लाया जाए, और वह लिखती है जी किसी नूं एवें किसी दे नाल नहीं होया। ये ओ सिख दी गाथा, ये ओ गल है जिन सतगुर की आग्या सत सत करमानी। उहदे च बादशाह होण दे कारण बहुत सारे होर भी गुण ने, कई इहो जिहे ने जिहड़े औगुणां दे रूप दे विच वी पेश हुंदे ने, पर किते वी उहने अपने आप नूं उवें पेश नहीं कीता वी मैं बादशाह वां। अपने बच्चियां वास्ते उहदा हुक्म सी, बादशाह दे बच्चे अज भी जे किसी का बाप कोई थोड़ा जहा भी रुतबे ते होवे ना उन्होंने जवाकों भी आप उन्नी अथॉरिटी समझते हैं भी ये भी उ है। तो महाराजा का हुक्म से भी जो ये कितने भी मेरे नाते कोई भी वधीकी करन इन्हों उ सज़ा दी जाए जो आम इंसान को दी जाती। तो खैर साध संगत जी आप बाणी सुनते हैं पढ़ते हैं, सेवक सिख पूजन सब आव है, सब गाव है हर हर उत्तम बानी, गाव्या सुनिया तिनका हर थाए पावै, जिन सतगुर की आग्या सत सत करमानी। गाव्या ते सुनिया उन्हां दा थाए पिया जिन्हां ने गुरु की आग्या नूं सत करके मन लिया। आग्या का मतलब हुंदा ऑर्डर, हुक्म। सानूं पहला गुरबाणी च हुक्म की है, सब तो पहली साड़ी जिंदगी साड़ा दिन कितों शुरू हुंदा गुरबाणी अकॉर्डिंग अमृत वेले तो। आपां नवें साल दे सैलीब्रेशन वास्ते बैठे हैं ना, नवी जिंदगी नवे लोग नवा समां नवी साड़ियां उमंगां ने आसावां ने, हुण तक दे लाइफ सफर दे यही विचारना है। नवे साल की आमद तो पहला हुंदा की है? सारे हिसाब किताब हुंदे ने हर जगह ते, जिन्ने चार्टर अकाउंटेंट अकाउंटेंट्स ने ना वो सारा पिछला सारा लेखा जोखा ऐ करनगे, गवर्नमेंट्स भी करनगियां, हर साधारण तो साधारण इंसान भी पिछा वेखता कि मैं हुण तक की कीता की कमाया नैक्सट मेरी की प्लानिंग। गुरबाणी अकॉर्डिंग साड़ी जिंदगी जिथों तक हुण तक चलती आई उहदे विच गुरु का पहला वचन जिहड़ा सी उह सीगा भी अमृत वेले जागणा सिख ने, गुरु सतगुरु का जो सिख हकाए सो भलके उठ हर नाम त्यावै। पहला काम है भी उन्हें अमृत वेले उठना है तो परमात्मा का नाम, ये सिख का पहला कर्म है जी। आप बहुत वारी सुनिया बहुत वारी जाणिया बहुत वारी इनू गाया पर उन्हू अमल च नहीं लिया, फिर वो थाए पएगी गल गुरु दे कोल? साहिब कहिंदे ने ओदी पएगी जिन्हें
सतगुरु की आग्ञा सत करके मन लिया, जिन्हें मनिया नहीं उसकी थाए आप समझ गए ना भी नहीं पई, तो थाए नहीं पई ये पहचान की है। असी संगत चाहते हैं, गुरबाणी पढ़ते हैं, चंगे जियां की संगत करते हैं, साडा वो सारा अमल थाए नहीं पिया, ये पहचान की है भी साढ़े अंदर नलायकी टिकी रही, अज्ञानता टिकी रही है, बुरिया की संगत टिकी रही है। पिंडा के एक सुभाव हों हूँ भी है, जो सू इनवाइट करते ना कि आप सुखमनी साहब का पाठ कराना जी, ज अखंड पाठ साहब होना जी, सहज पाठ तो भोग तो तुम आना, आप सुनते ना बहुत बारी, तो असं घरों कदों तुरते होंगे भी जो भोग का टाइम होएगा पहला टाइम दस दौ जी, जिदा कि उत्थे जाके बहीए तो दो मिनट काम समाप्ति। साड़ी सिर्फ इस समय नूं विचारन दे संबंध च ये गल सी साध संगत जी भी मनुखी सोच जिवें लाइफ नूं वेखती है, जिस प्लेटफॉर्म ते असी जिउने और जिवें इहनूं वेखदे आ, गुरु साहिब जी की नज़र च लाइफ होवे नहीं हैगी। एक भी अमल बहुत वड्डा है, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਰਾਜੇ ਦੀ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਅੰਦਰੋਂ ਧੁਰ ਅੰਦਰੋਂ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ ਵੀ ਕਦੀ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਹੈ ਫਿਰ ਤੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਖੁੰਝਾਉਣਾ। ਔਰ ਬਹੁਤੀ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨੇ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਉਸ ਅਮਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਤੁਰਨ 'ਤੇ ਗੱਲ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਮਾਈ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। गुरु का उपदेश तो बहुत उत्तम बहुत वड्डा है और उहदी अगे प्रैक्टिस वधदी है। मनुख जदों स्टार्ट करता है कोई भी काम, उहदी पहली जिहड़ी स्टार्टिंग है वह असी सारे जानते भी माइनर होंदी है। अनपिछे जी एक जिहड़ी इत्थे आर एस अपनी है ना आर सी एम पी है, उहदा इंस्ट्रक्टर सी उह कोई ना अपना इंटरव्यू दे रहे सी भी जदों वो सारे रिक्रूट्स नूं सिलेक्ट कर लेंदे ने उहनां दी ट्रेनिंग हो जांदी है तो सब तो पहला उहनां नूं स्टोरां दे विच भेज दिया जांदा भी सब तो छोटा काम करन वास्ते उहनां नूं कहा जांदा भी तुसीं ऑफिसर हो पर तुसीं एक सधारण इंसान वांगू कुछ प्रैक्टिस करनी कुछ दिन उहनां दी उह लगदी है ड्यूटी लगदी। ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰੀਜ਼ਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਬੰਦਾ ਆਫਿਸਰ ਬਣਾਇਆ ਵੀ ਅਗਲਾ ਆਕੜ 'ਚ ਰਹੂਗਾ ਨਾ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਨੀਵੇਂ ਦਰਜੇ ਦੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਅਦਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਗਿਆਤ ਰਹੇ ਗਿਆਨ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਰਹੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਰੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਵੱਖ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਸਭ ਤੋਂ ਹਾਇਰ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੱਡੀ ਹੈ। मनुख माइनर तो हायर वल जाता उपर नूं पर जिन्हें गुरु के शब्द नूं सुनिया गाव्या भी पर उन उस पासे उन्हों अमल च लैण वास्ते तुरिया ही नहीं उहदे अंदर अज्ञानता शिखर दी वधी अहंकार शिखर दा वधिया तो उहदा उह सारा कीता कराया साहिब कहिंदे ने किसे अर्थ नहीं सी। तो इस करके उन्हों इस चीज़ नूं वेखना टाइम पीरियड च ही मनुख वेखेगा ना, समा खिन खिन करके तुरदा है पल पल खिन खिन है ना, गुरबाणी अकॉर्डिंग भी छिन छिन औद बिहाद है फूटे घट ज्यों पानी। जिस चीज़ नूं मनुख सैलीब्रेट करना चाहता जिस समय नूं उहदा इंतजार करता मान लो असीं कोई अपॉइंटमेंट ही किसी नाल बना लिए तुसीं किसी नूं मिलना ही है अपने अजीज़ नूं या हुण भी जो असी रात नूं सौण तों बाद दी प्लानिंग कीती होए कल दी कीती होए मनुख उहदा इंतजार करता है। विच दा जिहड़ा वक्फा है उहदे च उह अपना टाइम सिर्फ पास करता है उह टाइम नूं खर्च नहीं करता सही अर्थ दे विच। उह सही उहदी मिशन की हुंदा है भी जो उहने अपॉइंटमेंट बनाई है जो उहने सोचिया है जो उहदा एम है उन्हें उत्थों तक जाना है विच दे वक्फे नूं खाली छड़दा है या उहदे विच कोई उहो जिहा काम करदा जिन्हां दे नाल उहदा कोई भी रिलेशन नहीं हुंदा जिवें जिहनूं आपां कह दिंदे हुंदे आ पंजाबी भाषा च भी टाइम पास करदा। तो जिंदगी दी कीमत गुरु साहिब जी दसदे ने भी ये टाइम पास नहीं हैगी
कभी हफ्ते बाद उन्हूं मिल लो, कभी महीने बाद उन्हूं मिल लो, कभी साल बाद उन्हूं मिल लो, कभी साल बाद तुसी उहदी गल कर लवो और तुसी आखो भी ठीक है जी असी कुछ कर लिया। इहनूं महाराज कहिंदे ने कर्म धर्म पाखंड जो दिस है तिन जम जागाती लुट है, निर्वाण कीर्तन गाव हो करते का निपमुख सिमरत जित छुट है। निर्वाण कीर्तन का मतलब हुंदा है ओ परमात्मा का जस करन का वक्त, जदों साढ़े अंदर कोई इच्छा नहीं, असी कोई कंडीशन ला के उन्हूं याद नहीं कर रहे, जदों मनुख प्यार दे विच भेज के उहदी गल करदा या सुनदा। और उहदे वास्ते महाराज ने कहा नाउ प्रभाते शब्द त्याई छोड़ो हो दुनी प्रीता। दुनी प्रीता का मतलब है मायावी कशिश। और साहिब कहिंदे ने इह परमात्मा दे नाल जुड़न दी जिहड़ी पहली ताकीद है सिख नूं उह प्रभाते, प्रभाते प्रभ नाम जप गुर के चरण त्याए, जन्म मरण मल उतरै सच्चे के गुण गाए। मनुख कंप्रोमाइज कित्थे करदा है कि चलो कोई गल नहीं की फर्क पैंदा, बहुत फर्क पैंदा। प्रिंसीपल सतबीर सिंह कहिंदे ने भी रणजीत सिंह एवें बादशाह नहीं हैगा भी तुसीं सुनिया सोचिया भी उन्हें कृपान चुकी तो जित गया तो उन्हें वो जाके तखत पर बैठ गया। वो कहिंदा भी गुरु का सिख एडा कमाल दा उहदे विचों सिखी झलकदी है जी, गुरु वाली गुरु प्रेम उहदे विचों झलकदा पर जिथे कहता। इसे करके वह अकाल तख्त साहब जी ते अकाल तख्त साहब जी के जथेदार तो कोड़े खाने वास्ते अपनी अचकन ला देंदा भी मैं जे सजा हुई मैनू मैं हकदार हाँ कबूल है। यह सिख होने का मतलब है। और साहिब कहिंदे ने असी की करना है, बहती जात कदे दृष्ट ना तारत, मिथ्या मोह बंद है नित पारच। गुरु की गल क्यों नहीं साड़ी समझ आती या असी क्यों नहीं उन्हें इंप्लीमेंट करते अपनी लाइफ च। मनुख उस पासे ध्यान नहीं देंदा लाइफ के संबंध। साहब कहिंदे ने बहती जात कदे दृष्ट ना तारत। गुरु अर्जुन देव महाराज सच्चे पातशाह जी, जिंदगी वह रही है, वहन का मतलब होंगे प्रवाह च है, जिवें झरना वहिंदा है नदी वहिंदी है, और वह वहन किधर नूं जा रहा है, समुद्र वालू अपने अंत वालू या एवें कह लो भी अपने मरकज वालू। कदे दृष्ट ना तारत, साहिब कहिंदे ने भी बंदा वो अल दृष्टि धारदा नहीं। दृष्टि धारण का मतलब होंगे ओनू वेखना, ओनू जिउणा, ओदी हकीकत नू जानना उवें जिउणा। और जिहड़ी लाइफ की हकीकत असी समझदे हां, असी सारे जानदे हां भी वह कोई हकीकत है नहीं, वह सारा हौमे का जलो है, उहदे च हौं जिहड़ी आ बड़ी वड्डे पद्धर ते बनदी हर पासे दी। मिथ्या मोह बंद है नित पारच, सच्चे पातशाह असी लाइफ नूं इंजॉय कर रहे हैं, जी रहे हैं, आपां कहांगे ना वी असी ये पल जिउंदे हां जी, अपना भी हिसाब किताब हुंदा है, असी आप भी तो करते हाँ भी मैं पिछले साल एक सहज पाठ कर लिया, बाणी पढ़ ली, संगत च चल गया, वो कर लिया हुंदा ही। किसी ने एक लंगर करा लिया, वह भी बड़ा चौड़ा होकर तुरदा भी आपां चलो जी बहुत पुन कर्म कर लिया। साहिब की कहिंदे ने मिथ्या मोह बंद है नित पारच, जे तेरे कर्म दे विच माया भी कशिश रही मोह रहा, उहदे विचों हौं प्रगट हुंदी है, उहदे विचों अहंकार बनता है, उहदे विचों तेरे अंदर अज्ञानता किसी के प्रति वैर विरोध बनता है, तेरा वह धर्म कर्म पाखंड से महाराज जी की नज़र च कबूल दे। गुरबाणी की विचार एवें दी है साध सिंह जी, बहुत तकलीफ दिंदी है क्योंकि मनुख ने जो अपनी शख्सियत का एक रूप घड़िया हुंदा है अपने आप दे विच, समाज उन्हूं उहदी अथॉरिटी दे देंदा है, उन्हूं ब्रेक करदी है फिर गुरबाणी, उन्हूं तोड़दी है। और साहिब कहिंदे ने माधवे भज दिन नित रहणी, जन्म पदार्थ जीत हर सरणी। भी तू जदों जिंदगी वल दृष्टि धारेगा ना, जे वह रही है उहदे च हकीकत नूं जाणेगा, गुरु तैनूं वह हकीकत जनाएगा, तू मोह की कशिश चो बाहर निकल के उहदी प्रैक्टिस च जाएगा, उहदे एक्सपीरियंस च जाएगा जो गुरु कहिंदा है, और फिर दिन रात तू उहदे नाल जुड़िया रहेगा। और जुड़े रहन दे नाल होएगा कि जन्म पदार्थ जित लेगा हर सरणी उहदी शरण दे विच, यानी मनुख निरंतर उसे प्रैक्टिस दे विच रहेगा।
जो दिन आव है सो दिन जाही, करना कूच रहन थिर नाही, संग चलत है हम भी चलना, दूर गवन सिर ऊपर मरना। क्या तू सोया जाग याना, तै जीवन जग सच कर जाना। किड्डी कमाल दी गुरबाणी। सतसंग जी पढ़नी भी आ जाए ना, कई बार मन च आता भी एक जन्म के गुरबाणी पढ़नी आ जाए, समझो महाराज जी का शुकराना करके मर जाइए। सच्चे पातशाह तुहाडा शुक्र, पढ़नी तो आई, हुण मर भी जाइए कोई चक्कर। तो गुरु साहब रहमत कर, ये बड़ी लहज बड़ी कमाल दी है। गुरु जिवें गल्लां कर दे, गुरबाणी गल्लां ही कर दी। अमृत वेले नूं क्यों ताकीद करते हैं महाराज, फिर उत्थे आ जांदे ने। पहला स्टैप ही नहीं, जे बंदा पहला स्टैप ही ना, किते आपां स्कूलां च बच्चे दाखिल कराने आ, या आप भी आपां बहुत करने आ, अपने काम करते हैं, किते जाने आ, जिहड़े इंस्ट्रक्टर उत्थे हुंदे ने, जिहड़े सानूं काम दसदे ने, स्टैप वाइज शुरू कर देने ना। पहले स्टैप नूं तुसीं आखो भी इहनूं कढ दिओ जी, बाकी आपां कर लांगे। जिते जिते भी आपां काम करदे आ, इत्थों दा ना एक वर्ड है भी फायर कर देणगे नाल दी नाल। पहला किन्ना चिर है मैनूं समझ ही नहीं आई भी इहदा मतलब की हुंदा, बाद च समझ आया। मनुख दे अंदर उस जॉब तो कढे जाण दा डर जिहड़ा उहनूं हर कुछ करन वास्ते सुचेत कर दिंदा, उहदे वास्ते उहनूं रिस्पोंसिबल बनांदे रहो, जिम्मेवार भी तुसीं इहदे वास्ते जिम्मेवार हो। जे वह जिम्मेवारी तुसीं चुक नहीं सकते, उहदे विच कुछ माइनर या माइनस करना चाहते हो बार। एक ना सिखी दे विच प्रचारक ने बीबी बलजीत कौर खालसा ना तुसीं सुनिया होना, उन्होंने कैंप लगते हैं, उन्होंने कैंपां दे विच उन्होंने एंट्री है, जिहड़े पहलां तो कैंप अटेंड करते होंगे, किसी बंदे नूं इस तरह नहीं। एक छोटी जी उहदी खासियत जिहड़ी ध्यान च आउंदी है, बड़े बड़े लोग उत्थे जांदे ने, लंबी प्रैक्टिस है उन्होंने नितनेम की, नाम जपन की, पूरे डिसिपलिन च रहन दी। तो उत्थे कई सियाने भी अपड़ जांदे ने, जिहड़े जाके उस सिस्टम नूं वेख के फिर कहिंदे ने भी आ ठीक नहीं है। उस टाइम उन्होंने वो कहिंदे ने भी बैग चुको जाओ, तुहानूं इत्थे इस काम वास्ते नहीं सद्दिया। जिन्हां ने इहनूं सैट किया होना है उन्होंने पहलां इहदे ते दिमाग खर्चिया, उन्होंने इहदी प्रैक्टिस की है, उस प्रैक्टिस दे विच जो जो रिजल्ट्स आए ने उन्हां रिजल्ट्स दे अकॉर्डिंग ये सारा सिस्टम बनाया गया। जे तुहानूं ये कबूल नहीं तुसीं जाओ। गुरबाणी महाराज जी भी एवें करदे ने, ये सच्चे पातशाह जी दी भी थ्योरी है, पर यह है भी महाराज बांह फट के बाहर नहीं कढ़दे भी बैग चुक के जा। वह की करदे ने, साडी मत ही उत्थे रह जांदी, मत च कोई वाधा नहीं हुंदा, उत्थे खड़ी रहिंदी। कोई ईरखा दुवै, कोई नफरत, कोई सब कुछ, गुरबाणी भी पढ़नी, सेवा भी करनी, सब कुछ उत्थे दा उत्थे रह गया। असी नवी किहड़ी दुनिया च होर जाना चाहते हैं, असी नवे किहड़े समय की उड़ीक च आ भी जिथे जाके असी कुछ बन जाना है, गुरु नूं छड्ड के भी, गुरु तों अगे लंघ के भी। बस आही विचार है सतसंग, बार बार वो चीज़ां फिर टुंबदियां ने, बार बार महाराज उत्थे ही लै जांदे। इको बाणी दा आपां सारी उम्र रटन करी जांदे जपजी साहब पढ़दे, किसी ने एक बारी पढ़ी वह ब्रह्म ज्ञानी हो गया, किसी ने 20 साल पढ़ी वह ब्रह्म ज्ञानी हो गया, बहुत अंदर तक चली गई दुनिया। कभी अपना मन आप अंदर झाक के वेहने भी सानू 20 साल हो गए, 10 साल हो गए, 30 साल हो गए, जप तो असी भी पढ़ते हैं, पर बाहर ही दौड़ते हैं, अंदर तो कितने नहीं लैके गई। रीजन की होया, उन्हें सतगुरु की आग्ञा सत सत करके मनी नहीं। जिन्ना चिर तक किसी भी सिस्टम च जाके तुसीं उन्हूं टोटली डेडिकेट नहीं हो जाते, वो तुहानूं फायर ही करनगे। और आपां जिहड़ा जिहड़ियां चीज़ां की मनुख कदर समझदा उत्थे उन्हूं फायर होने का डर बनिया रहिंदा, इस करके वह पहला पूरा स्केजुअल च रहिंदा, पूरा टाइम टू टाइम 10 मिनट पहले ही जाके कार आपां अपने काम के पार्किंग च खड़ा देने भी कितने बाई चांस कोई घाटा वाधा ना हो जाए भी जाके उत्थे साइन करने।
ਕਦੀ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ, ਅਭਿਆਸ ਵਾਸਤੇ, ਬਸ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਆਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿੱਖ ਦੀ ਐਵੇਂ ਸੋਚਣਾ, ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਵਕਤ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਵੇਖਣਾ, ਬਹਿਤੀ ਜਾਤ ਜਿਹੜੀ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਹੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ, ਛਿੰਨ ਛਿੰਨ ਕਰ ਗਏ ਉਹ ਕਾਲ ਤੈ ਸੋ ਜਾਤ ਅੱਜ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਗਿਆ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਣਾ, ਉਹਦੇ ਵੇਖਣ ਦੀ ਜਾਂਚ ਆਏਗੀ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨੁੱਖ ਜੁੜਦਾ। ਇਹ ਪੂਰਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵੇਂ ਸਮਰਪਿਤ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸਾਧਸੰਗ, ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਸਮਰਪ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਸਮਰਪਿਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵੀ ਜੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਟਕਦਾ ਐਵੇਂ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਆ ਤੂੰ ਸੋਇਆ ਜਾਗ ਇਆਨਾ ਤੈ ਜੀਵਨ ਜਗ ਸੱਚ ਕਰ ਜਾਣਾ, ਜਿਸ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜੀ ਰਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਹਕੀਕੀ ਕੋਈ ਵੀ ਰਸ ਨਹੀਂ। ਕਿਆ ਤੂੰ ਸੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ, ਜਾਗ ਆਨਾ ਅਣਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਜਾਗ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਾਨੂੰ ਜਗਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਹਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਆਪਾਂ ਆਮ ਹੀ ਸੁਣਿਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਸੁੱਤਾ ਅਤੇ ਮੋਇਆ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ, ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਵੱਲੋਂ ਸੁੱਤਾ ਹੋਇਆ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਨਸਾਨੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮ੍ਰਿਤਕ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਵੀ ਉਹ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਰਿਆ ਹੋਇਆ ਇਨਸਾਨ। ਕਿਆ ਤੂੰ ਸੋਇਆ ਜਾਗ ਆਨਾ, ਜਾਗ ਰੇ ਮਨ ਜਾਗਣ ਹਾਰੇ, ਜਾਗਣ ਹਾਰੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਜਾਗ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸੁੱਤਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਮਨ 'ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਵੀ ਮਰਿਆ ਅਤੇ ਸੁੱਤਾ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਰਿਆ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹਿਲਾਵਾਂਗੇ ਉੱਠ ਜਾਏਗਾ, ਮੁਰਦਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦਾ, ਹਿਲਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਉੱਠੇਗਾ, ਜਿੱਦਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮਰ ਗਏ ਉਦਣ ਨਹੀਂ ਉੱਠਾਂਗੇ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੌਂ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਹਿਲਾਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਜਾਗ ਪਵਾਂਗੇ। ਜੇ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਸੁੱਤਾ ਹੈ, ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਬੋਲ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹਨੂੰ ਜਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਾਗ ਰੇ ਮਨ ਜਾਗਣ ਹਾਰੇ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਾਗਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਹਾਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਵੀ ਤੂੰ ਜਾਗ ਸਕਦਾ। ਸ਼ਬਦ ਉਹਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਟੁੰਬਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਜਾਗ ਪੈ, ਜਦੋਂ ਜਾਗੇਗਾ ਉਦੋਂ ਚੁਗਿਰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਹਕੀਕਤ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ। ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਿਨ ਹਰ ਅਵਰ ਨਾ ਆਵਸ ਕਾਮਾ, ਝੂਠਾ ਮੋਹ ਮਿਥਿਆ ਸਾਰੇ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੇ ਲਾਈਫ ਸਾਡੀ ਲਾਈਫ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਸ਼ਨ ਰੂਪ 'ਚ ਮਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਨਵੇਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਆਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹਕੀਕਤ ਆ। ਹਰ ਵਾਰੀ ਸਿਰਫ ਕੈਲੰਡਰ ਬਦਲਦੇ ਨੇ, ਡੇਟਾਂ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਵੇਂ ਦੇ ਉਵੇਂ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਨਾ ਬਦਲਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਬਦਲਣ ਵਾਸਤੇ ਉੱਦਮ ਹੀ ਕਰੀਦਾ। ਮਨੁੱਖ ਫਿਰ ਸੁੱਤਿਆਂ ਗਈ ਵਿਹਾਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੀਤ ਗਈ ਸੁੱਤਿਆਂ। ਤੋ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਜਗਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਗੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਸਿਉਂ ਰੰਗ ਲਾਏ, ਗੁਰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਏ ਦੁੱਖ ਜਾਏ। ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜਾਗਣਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਹੈ ਜੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਬੋਲਾਂ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਗਾ ਰਹੀ, ਜਾਗ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਤਕਲੀਫ ਦਿੰਦਾ, ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਹੀ ਦੇਊਗਾ ਨਾ। ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਂਚ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਟੈਪ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਐਫਰਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈਗੀ ਵੀ ਤੂੰ ਕਰ। ਔਰ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਆ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੁਰਨਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ, ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਸਮਝ 'ਚ ਆਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਅੰਦਰ ਸਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਆਏਗੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਸਿਰਫ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਬਤ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਵੇਂ ਦੇ ਇਮੋਸ਼ਨਸ ਉਵੇਂ ਦੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨਸ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਾਮ ਦੀ ਬ੍ਰਿਤੀ ਹੈ, ਕ੍ਰੋਧ ਦੀ ਬ੍ਰਿਤੀ ਹੈ, ਅਹੰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ, ਲੋਭ ਦੀ ਹੈ, ਮੋਹ ਦੀ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ। ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਵਿਚਾਰ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਉਵੇਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਵੇਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਉਸੇ ਰੋਹ 'ਚ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਅੰਦਰ
वह बिरती पैदा हुई, जिस संबंध च वह अट्रैक्शन या बन रहा है, कशिश बनती है, बस वह मूड चेंज कर दो। मनुख के अंदर काम वासना पैदा हो, जिदे प्रति वो अंदर यह वासना पैदा होकर अट्रैक्शन बनया, जे वह मैथड ही चेंज कर दे, वो अगो सवाल ही चेंज कर दे, वो अपनी गल ही चेंज कर दे, दूजे का अट्रैक्शन माइनस हो जाएगा। क्रोध सेम ओ थ्योरी, जिन्हों वेख के अंदर क्रोध के एलीमेंट्स जोड़े ने वो हरकत चाहे दे, वो जिदे करके होया उ मनुख जदों अगों अपनी विचार बदल दे, अपना रिएक्शन बदल दे, वो क्रोध अपने आप माइनर होता जाए। साहिब कहिंदे ने बंदा वो है जिहड़ा समय नूं विचारदा, कुदरत करके वस्या सोए वक्त विचारे सो बंदा हो, गुरु नानक साहिब सच्चे पातशाह जी। मैं मनु बंदा तो वह है जिहड़ा वक्त नूं विचारे, वक्त नूं विचारना किवें है, भी ये लेखे केड़े च जा रहा, काम केड़े च लग रहा, विचार तो यही है ना, होर समय नूं किवें विचारना सी, उहदे च खट्टिया की है, गवाया की है। तो मनुख ऐ मनुख होण दे नाते, क्योंकि रब दी अंश है, कहो कबीर ये राम की अंश, बाबा कबीर जी ने कहा भी तू जो हैगा ना रब दी अंश है, उहदा एक हिस्सा है। तो अंश ने अपनी मर जिहड़ा उहदा वजूद है उहनूं तो विचारना ही है, जे वह विचार दी नहीं तो वह अंश, फिर अंश होण करके भी कुछ ना होई। तो बाबा फरीद जी कहिंदे ने भी वह विचार की है, जदों तेरे कोल वक्त है उदों तू अपने आप नूं उस रूप दे विच तैयार कर, जदों तू अपने वापस सोमे च जाए, अपने भेजण वाले दे कोल जाए, उदो तू उहदे सामने खड़न जोगा हो, भी कुछ खट के लियाएगा तो ता ही ना। मैं ना एक गल इहनूं एवें समझदा हुंदा भी जदों शुरू शुरू च लोग इंडिया छड्ड के बाहर नूं आउणा शुरू होए, हुण तो वैसे बहुत हो गया ना, ये आपां नूं यूज टू हो गया, आपां नॉर्मल जी गल लगदी, कोई आ रहा कोई जा रहा कोई फर्क नहीं पैंदा। तो उदों तो जे कुछ कई सालां बाद वापस मुड़िया तो उहनूं कई कई कारां लैण आउंदियां ने, गड्डियां अगों किन्नू लैण आउंदियां, जिहड़ा खाली हथ गया या जिन्हें पिछे पैसे घल घल के पूरा काम चढ़ा दिता इंडिया च, तो जिन्हें दुक्की ना भेजी होए उन्हूं कारां वाले लैण आउंदे ने, सिर्फ मटीरियलिस्टिक जिहड़ी थिंकिंग उहदे अकॉर्डिंग जे आपां सोचिए, ते मतलब ही नहीं भी तुहानूं कोई उत्थे बस च भी लैणा सी, सेम थ्यूरी उधर लागू होंदी है। बाबे दे भी जिन्हें भेजे जिन तू भेजे तिन है बुलाए, सुख सहज सेती कर आओ, महाराज कहिंदे ने गुरबाणी च, जिन्हें तुहानू भेजे ना हुण जदों आवाज मारेगा उदों सुख सांद जाओ, जिहड़ा जाण वाला वह भी कल्पदा है, जिन्हां दे कोलों चलिया वह भी पिटदे ने, क्यों वक्त नहीं विचारिया, वक्त नूं संभालिया नहीं। और साहब की कहिंदे ने बाबा फरीद जी, बेड़ा बंध ना सक्यो बंधन की वेला, जदों समा सी पर सरवर जब उछलै तब तरण दुहेला, हाथ ना लाए कसुंबड़ै जल जासी टोला। यह रहाओ की पंक्ति है इस शब्द की, कसुंबे का फुल हुंदा ना, ये शायद साडे चो किसी ने वेख्या होवे, जदों तुसी उहनूं हाथ लांदे ना उहदा सारा रंग अपने आप तुहाडे हत्थां नूं लग जांदा, उस टाइम वह सारा खत्म हो जांदा, इन्ना वह मतलब एवें कह लो भी हुंदा है हौला। माया का जिहड़ा पसारा है, इहदी जिहड़ी पकड़ है, बाबा फरीद जी कहिंदे ने वह कसुंबे दे फुल दे रंग वर्गी है, जिहनूं तुसी हाथ लाओगे उदों ही वह ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦੇਗੀ, ਉਹ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦੇਗੀ। ਮਨੁੱਖ ਇਹਨੂੰ ਜੱਫਾ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਐਨਰਜੀ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਲਾਉਂਦਾ,
साहब कहते हैं जिमें फुल दे रंग जो सड़ गया यानी नाश हो गया सिर्फ हाथ लाने के नाल एवें है माया के रंग भी तेरे एवें नाश हो जाएंगे एक दिन एक खिन दे विच फिर तू की खटिया। मनुख ने लाइफ नू जिवें जीविया हुण तक साध संगत जी आप विचार ही करनी हुंदी है भी तुसीं किसे पॉइंट ऑफ व्यू तो अपनी लाइफ नू देख लो किसे पॉइंट ऑफ व्यू तो जिहड़ा संसारी माया भी है कोई भी किते बैठे किसी दिन ये फील हुंदा भी हुण मैं समाधि चा भी कोई लोड़ नहीं किसी चीज आनंद चा जी कदी नहीं फील हुंदा। मनुख डिस्टरबेंस च ही उठता है डिस्टरबेंस च ही सौ जाता है बस बहाने जे लभदा रहिंदा है अपने आप नू थोड़ा जा सैटिस्फाइड करन वास्ते कदी वो फिजिकल रिलेशन्स दे विच कदी वो फैमिली रिलेशन्स दे विच कदी वो फ्रेंड सर्कल दे विच कदी वो समाज दे विच कदी वो किते कदी किते बहाना जा बनाई रखदा लाइफ का भी हुण एवें ज्यों लांगे हुण एवें ज्यों लांगे हुण एवें कर लांगे हकीकत उहदे चों माइनर माइनस हुंदी इस करके वो कदी भी जिंदगी नू उस रूप दे विच जिउंदा ही नहीं। सिख कौन आ अज मैनू महाराजा रणजीत सिंह दी गल्लां ध्यान चाहिए आउंदियां पईआं ने भी उहदे टाइम पीरियड दे विच वो बादशाह है तख्त ते बैठा है और वो अपने आप नू गुरु दा सेवक कहिंदा ना सिर्फ कहिंदा वो सेवकां वांगू ही सब कुछ करदा उहने तख्त नहीं लाया जी अपना कुर्सी ते बैठा और उहदी इक होर खासियत सी वो अकल वाले बंदियां दी बहुत कदर करदा सी और अपने सज्जे पासे बिठांदा सी दरबार च भी और एक गुरु घर प्रति उहदा इन्ना प्यार सी अपने अहलकारां नूं स्पैशली उहने कहा होया सी भी जिथे अपना जदों आपां दरबार ला के बैठते हाँ तुसीं उदों चैक करना है भी किते मेरी कंड दरबार साहब वल ते नहीं अमृतसर क्योंकि लाहौर राजधानी सी ना कंपास ते वो चैक करते होंगे सर बहुत लिखती है जी इतिहास के विच तो जे उन्होंने कह देना भी महाराज भी आ दिशा ठीक नहीं भी ये महाराज जी दे कंड हुंदी अपनी उन्हें आखना भी सारा बदल दो एक अकीदा है बस एक अकीदा एक अदब हुंदा है सिख के अंदर का अदब है भी गुरु वाल कंड नहीं होनी चाहिए जिहड़ा फिजिकली इस चीज़ तो अवेयर है यदा मतलब वो मानसिक तौर पर भी अवेयर होएगा होएगा। और एक उन्हें बड़ा एक होर उन्हें ऑर्डर जारी किया जी बड़ा कमाल दा वो कहिंदा भी जदों किते तुहानू ये लगे भी मैं कोई फैसला अहंकार च ले लिया बादशाही दे जां अपनी ताकत दे तो एक उन्हां दे अहलकार सन उन्हां दे दरबार दे विच उन्हां नू पूर्ण अथॉरिटी सी भी तू महाराजा रणजीत सिंह दा फैसला बदल सकदा अपनी दे औकात ही कुछ नहीं असी छोटी जी गल कह लिए झूठी भी होए असी दस बंदे अपनी सपोर्ट च करके उन्हें सच्ची साबित करने की कोशिश कर बादशाह जी दे हुक्म दे नाल सब कुछ हुंदा है वो गुरु दा सिख गुरु दे अदब च एवें टिक ये हुंदा भी बंदा जिन्हें जिंदगी विचारी उवें जीवी है उवें उन्हें एक्सपीरियंस किया है। और साहिब कहिंदे ने जो कुछ तुसी वेखते हो जिहदे नाल साडा रिलेशन बनता है सकल काल का किया तमाशा काल समय का काल मौत का काल जिहड़ी इहदे विच चीज़ पैदा हुंदी है इहदे च खत्म हो जाती सकल काल का किया तमाशा तमाशा का मतलब हुंदा कोई खेल भी सिर्फ कठफुल पुतलियां नच रही ने उहदी डोरी किसी होर दे हाथ च है जदों वह कठपुतलियां दे हाथ दियां डोरियां नूं छड़ देगा सारा खेड खत्म जब उद करक करा कर तारा प्रजा तरत तब देहे अपारा जब आ करख करत हो कब हूं तुम मैं मिलत देह तर सब हूं उदो सब कुछ तेरे च मिल जाता। मैनू आ कुछ पिछले दिनों च गल ध्यान चाहिए सुभाविक ही अपने वडेरियां तो ये चीज़ा समझ आउंदियां वड्डियां तो भी गुरु गोबिंद सिंह महाराज सच्चे पातशाह जी गढ़ी च अपने बच्चों नू शहीद हुंदियां सामने मरदियां वेख के जकारे क्यों छड्डी जांदे ने जकारा तो चढ़ती कला च छड्डीदा जदों बंदा पूरा उल्लास खुशी च चेतना च होवे ऐन आनंद च हुणे तुसीं भी छड्डने ने जदों 12 वज गए उच्ची उच्ची फिर बंदा पूरा ही जोर लांदा ये उल्लास किसी के बच्चे उहदे सामने तीरां दे नाल छन्नी करदे कोई
और पीड़ कृपाना वचन बाप सामने खड़ा वेखी जाता है जकारे छड़दा है, कारण की जकारा हमेशा चढ़ती कला खुशी से छड़े जाता है। महाराज जी नूं कादी खुशी है? इस गल की खुशी है, इस गल का मान है, इस गल की अंदर शुकराना है भी परमात्मा ने जिस मिशन वास्ते वो फरजंद धरती ते उन्हां दे पुत्र बना के भेजे, वो अपना वो काम वो अपना करतब पूरा करके रब्बी अदब दे विच उस तरह उन्ने जहो जलाल दे विच इस फानी संस्कार संसार नूं अलविदा कहिंदे ने। चढ़दी कला दे विच किसी पिता का पुत्र धरती तो रब दे घर जावे उन्हूं अफसोस होएगा। रोवो साकत बापुड़े जो हट है हट बिकाए, महाराज कहिंदे अफसोस उन्हां दा करो जिहड़े कदी इधर खड़े ने कदी उधर खड़े ने कदी उहदे नाल कदी उहदे नाल कदी उहदे नाल, उन्हां दा की अफसोस करना जिहड़े इत्थे रब्बी अदब दे विच जिउंदे ने सच दे नाल खड़दे ने वो सच दे दरबार दे विच चले जांदे ने, वो अपना मिशन पूरा कर लैंदे ने। उदों उत्ते खुशी जां उल्लास किहनूं हो सकदा फिर दुनिया, पर जिन्हों वो पता होवे जिवें डॉक्टर पन्नू ने कहा भी माता गुजरी ने अपने लाल तोरे शहीद होने वास्ते छोटे बच्चे छोटे साहिबजादे, कोई मां बच्चों कुरबान होके होने वास्ते क्यों तैयार करेगी भी तुसी मर जाना है तुसी मर जायो मिट जायो, क्यों? उस मां नूं पता है भी ये जिथों आए ने जिहड़े वड्डापन लैके आए ने ये उस अदब दे विच वो वड्याई लैके उहदे दरबार च चले ने, वो प्रवान हो गए। शहीद प्रवान हुंदा रब दे घर, तो जे किसी घर का जी उत्थे प्रवान हो जाए वो मां नूं अफसोस क्यों होएगा, वो पिता जिकारे क्यों ना छड्डेगा। जनरल शबेक सिंह जी की माता सन ना जी आते हुण पिछे 84 दीआं गल्लां, वो मावं भी एवें थोड़ी कुछ किसी का एड्डा जरनैल पैदा होता किसी के घर बड़ी वड्डी कमाई होंदी सतसंग जी, तो गुरु गोबिंद सिंह महाराज सच्चे पातशाह जी कन्नां नूं हत्थ लगते हैं, उन्हां दे बराबर का कोई जरनैल इस धरती ते ना पैदा होया ना कभी पैदा होना। ये एड्डी वड्याई है सिर्फ जदों तुसी असी पिछे जाके उन्हूं विचारते हैं वेखते हैं फिर फकर हुंदा है भी जिहड़े सचखंड तो सचखंड गए ने उन्हां वास्ते अफसोस कादा, उन्हां वास्ते ते अंदर चढ़दी कला च होना चाहिए। और साहिब कहिंदे ने जिन रंग कंत ना रावया सा पछोरे ताणी, जिहड़े उहदे प्रेम च भिज्जे ही नहीं उहनूं पछतावा ते उहनूं होना चाहिए, वक्त ते उहनां दा मैला गया खराब गया, जिन्हां ने प्रैक्टिस ते कीती उस राह ते तुरन की कोशिश ते कीती पर उहदे च भिज्जे ते। गुरबाणी का भी रंग है सतसंग जी अंदर लगता, अगर गुरबाणी का रंग लगे फिर मनुख उवें ही दिसदा उवें ही करतब हो जाते हैं, हौली हौली वो बदलता रहता है बड़ा सहजता च जाएगा बड़ी सहजता च। और एक स्टेज वो आती है भी जिथे सिर्फ वो फिर वो प्रेम च मनुख भिजा रहा है, उदों हरख सोग दोनों तो वह मुक्त हो जाता उच्चा तक उठ जाता। असी हरख नूं सैलीब्रेट करते हैं सोग दे विच असी सोग बनाने हैं, साड़ी आही पहचान है भी असी दुनियादार असी वक्त दी हाले उस गुंजल दे विच ही जिउंदे हैं। और साहिब कहिंदे ने वेला वक्त सब सुहाया, सच्चे पातशाह किहड़ा समां चंगा है जी, सिर्फ आ ही नहीं जी सतसंग ये आपां बड़ा फकर जिहा लैके जाना है सवेरे ये भी सोचना कहना भी आपस च गल्लां भी करनियां ने भी ठीक है जी राती असी जदों नवां साल चढ़ना सी ना उदों पहलां असी उत्थे सीगे फिर नवां साल जदों चढ़ गया उदों असी की करन दे आ ये भी वेख लेना फिर अपने नाल दी नाल। उदू बाद अमृत वेला भी हो जाना है 2-2:30 बजे आप कित्थे तुरे फिरदे हैं की करदे हैं ये जरूर विचार लेना, फिर अपने आप मन दस दूगा भी वह गुरु के अदब वाला जीवन है कि नहीं, वह वक्त नूं असी उस दिशा दे विच लैके गए कि नहीं, असी उन्हूं उवें इंप्लीमेंट अमल च कीता कि नहीं। जदों एवें दे सवाल किसी के अंदर पैदा होण उन्हां नूं मुबारक है जी, जदों मनुख के अंदर विचार पैदा हो जाए ना जी ये गुरु महाराज जी की बख्शिश नाल हुंदी है
जदों मनुख का मन उन्हों आप ही सवाल करना शुरू कर दे भी तू सुन के की आया, तू पढ़ता की है, तू भी करता की है, आ हूँ तू की कर दिया, उदों समझो भी वह मनुख जिहड़ा उहदे ते परमात्मा की रहमत होगी, उस सवालों के जवाब लभेगा, गुरबाणी उन्हों जवाब देगी। मनुख नलायकी करे पर उन्हों अच्छाई का जामा ना पहनाए, उन्हों सच करके ना पेश करे, जे नलायक हाँ तो नलायकी कबूल करे। गुरबाणी च इहदा प्रमाण ने, हम अवगुण पर एक गुण नाही, अमृत छाड़ विखै विख खाही, माया मोह भरम पै भूले, सुत दारा स्यों प्रीत लगाए। ये एक्सपीरियंस है तुहाडे साडे चों वी, जदों कोई गुरु महाराज जी की बख्शिश नाल उत्थे जाएगा सेम थ्योरी वापरेगी। चानन की दुनिया च कोई जाएगा वो चानन नूं उस रूप च एक्सपीरियंस करेगा जिस रूप दे विच पहले वो करके लंघे ने साडे वडेरे। जिन्ना चिर तक हनेरे की दुनिया च रहेगा उदों उन्ना चिर तक सारियां डेफिनेशनस जिहड़ियां ने सैपरेट रहन। मैनूं अपने एक वडेरियां की गल याद ध्यान च आउंदी हुंदी है, कई वारी बड़ी बंदगी वाले सन, परमात्मा की बख्शिश वाले। एक वारी कहन लगे, जिन्ने सियाने ने सब का झगड़ा है, सारिया च रौला, भोलियां च किते रौला नहीं हैगा, डेडिकेशन वालियां च किते नहीं। और उन्हां दा कहना सी, सियाणियां एको मत, मूर्खां आपो अपनी। जिथे एक मत हो गए समझो सारे सियाणे ने, जिथे सारियां दी अकल वख वख चलन दी सारे मूर्ख ने। अखाण है जी पंजाबी, असी गुरु की हजूरी च हुन्ने आ उदों की हुंदा है, गुरमत हुंदी ना, तो जे गुरमत ते सारे एक ने फिर वह गुरमुख ने, जे उस मत ते उह सारियां दा अपने अपनियां डेफिनेशनस ने, अपनी अपना सर्कल है, अपना अपना लाइफ का सिस्टम आ, सियाने ते नहीं है। महाराज बजुर्गों का कहना सी, मूर्खा आपो अपनी, सियाणिया एको मत, वह कहते भी सियाने की तो मत एक ही होंगी, मूर्खा दियां वक्खरियां वक्खरियां। इस करके जिवें दा असी जीवन जिउंदे आ असी उवें दा ही गुरमत नूं लैंदे आ, विश एवें ही है ठीक, पर गुरमत अपने आप दे विच जो गुरु दा सिद्धांत आ उही है, बाकी ते सब विचार वटांदरा ही। और साहिब कहिंदे ने, वेला वक्त सब सुहाया, चंगा समा किहड़ा है जी, जित सच्चा मेरे मन पाया। पाए दा मतलब हुंदा है भावना दे विच, भाव दे विच, भगती दे विच, प्यार दे विच, जदों साडे मन नूं परमात्मा इन्ना प्यारा लगे वो वक्त चंगा। इत्थे ये नहीं कहा भी जदों तुसीं रब नूं चेते करदे हो, जदों तुहाडे मन नूं चंगा लगता है, प्यारा लगता है, उदों तो जो परमात्मा प्यारा लगेगा उहदी खलकत प्यारी ना लगेगी, बाहर सब कुछ चंगा ना लगेगा। मनुख परमात्मा की प्रैक्टिस भी करता है पर बाहर उन्हों सब कुछ डिफरेंट लगता, वक्रा वक्रा लगता है। तो यह मतलब कितने ना कि हले वो दृष्ट के दोष है। और साहब कहते, सबे वेला वक्त सब जे अट्ठी भाव होए। महाराज इस डिसिपलिन च किवें टिकया जा सकता है? सच्चे पातशाह कहते हैं, जो अठे पैर वो अदब दे विच कोई वो प्यार भिजा रहे, नानक साहब मन वसै सच्चा नावन हुए, उस दिन कहते हैं भी फिर रूह का इशनान हो जाए, सच्चा नावन। बाबा फरीद जी, फरीदा बेनिवाजा कुत्तिया ए ना भली रीत, कब ही चल ना आया पंजे वक्त मसीत। बेनिवाजा कुत्तिया का मत वेखो, लफज ने जी बड़े, गुरु नानक साहब जी ने भी ये लफज यूज किए अपने वास्ते, बाबा फरीद जी भी कहते हैं, हम कुकर तेरे दरबार पौंकै आगै बदन पसार। मनुख जो रियलाइज करता है हकीकत नूं, परमात्मा सामने खड़ा होए बंदे दी की हस्ती हुंदी है, पैगंबर दी भी की हुंदी है, गुरु दी भी की हुंदी है। एक वारी ना बैठे विचार करन दे सियाणे जी, गुरु नानक साहिब जी अपने आप नूं कूकर कहिंदे ने गुरबाणी च इक जगह, उह कहिंदे भी जे बाबा नानक भी अपने वास्ते इह लफ़ज़ वरतदा है, साडी तुहाडी की औकात होए, साढ़े तो दावे बहुत वड्डे ने भी असी तो बहुत ज्ञानी ध्यानी आए हैं, बहुत असी तो सेवा कर।
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਹੁਣ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਸਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਚੱਲੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਵਾਬ ਨਿਕਲਿਆ ਤੱਤ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੂਝ ਸਮਝ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਹਸਤੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਗੰਬਰ ਗੁਰੂ ਆਪ ਖੜਦਾ, ਉਦੋਂ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੰਪੈਰੀਟਿਵਲੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿੱਡਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਹਿ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਉਹ ਪੈਗੰਬਰ ਹੋਏਗਾ, ਜੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਹੋਏਗਾ, ਕਦੀ ਕਹੇਗਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦਾ ਸੇਵਕ ਹੀ ਹਾਂ। ਕੂਕਰ ਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਵਫ਼ਾਦਾਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ। ਜਿਉਂ ਸਵਾਮੀ ਕੋ ਗ੍ਰਹਿ ਸਵਾਨ ਤਜਿਤ ਨਹੀਂ ਨਿਤ, ਆਪਣੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰੀ ਜਾਏ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਰੋਟੀ ਨਾ ਪਾਏ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਡਾਂਗਾ ਮਾਰੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਘਰੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਦਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਗਤਾਂ ਨੇ, ਸੂਫੀਆਂ ਨੇ, ਫਕੀਰਾਂ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਨੇ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਝ ਔਗੁਣ ਵੀ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਇਸ ਗੁਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਡਿਆਈ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ ਵਫ਼ਾਦਾਰੀ ਕੀ ਹੈ? ਜਿੱਦਣ ਮਨੁੱਖ 'ਚ ਪੂਰੀ ਵਫ਼ਾਦਾਰੀ ਆ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸੰਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹਾਲੇ ਉਹ ਰਾਹ ਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਅਜੇ ਸੁਣਾਓ ਸਮੁੰਦਰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂ ਕਿਆ ਹੋਏ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਲਾਸਟ ਸਟੈਪ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਮੰਜ਼ਿਲ ਦਾ ਦਾਵਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰਹਿਮਤ ਕਰਦਾ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲੈ ਜਾਣ ਦੀ ਤਾਕਤ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹਰ ਸਮੇਂ ਅਰਦਾਸ ਨਿਕਲਦੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਸੀਂ ਤੋਰਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਜ ਰੱਖਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਇਹ ਝੂਠੀ ਬਣੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਉਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦਾ। ਜਿੱਦਣ ਉਹ ਅਰਦਾਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਭਾਵ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਮਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਭਿੱਜਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਮਨ 'ਤੇ ਅਸਰ ਹੋਵੇ, ਨਲਾਇਕੀਆਂ ਘੱਟਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਔਗੁਣ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਘੱਟਦੇ ਨੇ। ਜਿੰਨੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵੱਧਦੀ ਜਾਏਗੀ ਘੱਟਦੇ ਜਾਣਗੇ, ਲਾਲਸਾ ਘੱਟ ਜਾਏਗੀ, ਲਾਭ ਘੱਟ ਜਾਏਗਾ, ਲੋਭ ਅਹੰਕਾਰ ਸਭ ਮਾਈਨਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਭਗਤੀ ਭਾਵ ਵੱਧਦਾ। ਔਰ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੂੰ ਇੰਨਾ 'ਤੇ ਗਾਫਿਲ ਨਾ ਹੋ ਵੀ ਜੇ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਤੈਨੂੰ ਪੰਜ ਵਕਤ ਦੀ, ਤੇਰਾ ਆਲਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਪੰਜ ਵਕਤ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ, ਤੂੰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਪੰਜ ਵਕਤ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹ। ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਕੁ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸੂਝ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਸਟੈਪ ਅਸੀਂ ਕਮਾਈ ਜਾਈਏ ਬਾਬੇ ਦਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਗਣਾ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਬਸ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਹਾਲੇ ਬਾਬਾ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਆਹ ਜਨਮ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਰੱਖ, ਫਿਰ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ। ਤੂੰ ਆਪ ਟੁੱਟ ਕੇ ਝੋਲੀ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਭਰ ਦੇ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ, ਮੰਗ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਛੁੱਟੇ। ਤੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਸਟੈਪ 'ਤੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਉੱਤਰ ਸਕੀਏ। ਮਨੁੱਖ ਕੁਝ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚੋਂ। ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਹ ਸੂਝ ਐਵੇਂ ਹੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰਨਾ ਆਈ, ਬਸ ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਲਾਈਫ 'ਚ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਰਸ ਵੀ ਹੈਗਾ। ਔਰ ਕਿਰਪਾਲੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ, ਸਫਲ ਮੂਰਤ ਸਫਲਾ ਘੜੀ ਜਿਤ ਸੱਚੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਦੁੱਖ ਸੰਤਾਪ ਨਾ ਲੱਗਈ ਜਿਸ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਆਧਾਰ। ਕਦੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਣੀ ਦੀ ਭਾਉ ਨਾਲ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਏਗਾ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਦੇਖਿਓ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਭਾਉ ਤੋਂ ਸੱਖਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਣੀ, ਵਿਚਾਰੀ ਜਾਣੀ, ਉਹਦੇ ਵਿਖਿਆਨ ਦੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਉਹਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਗੱਲ ਮਹਾਰਾਜ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਭਿੱਜਣ 'ਚ ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਉਹ ਅਦਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਨੇੜੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ, ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਕੋਰਾਪਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਕਿਰਪਾਲੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੱਸਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਹ ਦਾਤਾਂ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗੀਏ, ਔਰ ਉਹ ਟੁੱਟ ਕੇ ਐਸੀ ਦਾਤ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਪਾਏ। ਕਿਰਪਾਲੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਾ ਬੇਅੰਤ ਸ਼ੁਕਰ, ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਪੁੱਲ ਚੁੱਕ ਦੀ ਖਿਮਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।